होलसेल रेट पे आपके लिए बाइकें लानी शुरू कर दी है। कावासाकी की Z900 लेके आ गए हैं आपके लिए 2019 लिमिटेड एडिशन, सिर्फ 6.5 लाख रुपए आपकी डील ग्रैब कर सकते हो। 2021 8,60,000 रुपए BS6 मॉडल, 2022 8,90,000 रुपए विद ऑल ओरिजिनल एक्सेसरीज, एरो का एग्जॉस्ट लगा हुआ, सारी ओरिजिनल एक्सेसरीज लगी हुई। तो फटाफट फॉलो कर लीजिए, वैसे रेट पे आपके लिए बाइकें आती रहेंगी। एंड नीचे कॉन्टैक्ट मेंशन है, जिसने भी लेनी है, डील ग्रैब करनी है और इंक्वायरी चाहिए, नंबर सबके मेंशन है, आ सकते हैं जगदम्बा सुपर बाइक्स पे, डिटेल सारी मिल जाएंगी। तो भाई अब ऐसी सारी होलसेल रेट पे गाड़ियां लाते रहेंगे, फटाफट फॉलो कर लीजिए जिसने नहीं किया। और जिसने कावासाकी की Z900 लेनी है, तीन अवेलेबल है सबसे सस्ते रेट पे, BS6 भी BS4 भी। तो फटाफट डील ग्रैब कर लीजिए और नीचे नंबर मेंशन है, सारी डिटेल्स वहां मिल जाएंगी।